हमारे कल्लो का बच्चा हमारे काले गोश्त वाला आज हमारे हाथ में दम तोड़ गया। उसके बाप से मिलाऊं तो इसके बाप भी काले गोश्त में है और ये गाली दे रहा है। इसको पता ही नहीं इसका बच्चा मर चुका है। और इसकी बीवी से मिलाएं और उसकी बीवी कल्लो है लाल गोश्त में और अपने दूसरे बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर रही है। इसका बाप एक जावा था और दूसरे बच्चे से मिलाएं इसके तो इसका दूसरा बच्चा लाल गोश्त में था। ये भी ग्रोथ में अभी छोटा है और दूसरे इसके मुकाबले में चूजे ग्रोथ में इससे बड़े हो चुके हैं।